ये है वंदे भारत। वंदे भारत निकल रहा है। से पीछे हो गया है। वंदे भारत अभी आ रहा है, पीछे हो गया है लोकल ट्रेन में। अभी तो लोकल ट्रेन लिलुआ में रुकेगा, लेकिन वो वंदे भारत नहीं रुकेगा। पूरा कोशिश लगाया है, पूरा जोर लगा दिया है वंदे भारत। ये गाड़ी स्लो हो गया लोकल, क्योंकि इसको रुकना है। वंदे भारत आगे निकल जाएगा। लोकल गाड़ी रुक गया, रुकने वाला है, जो स्टेशन में रुक गया वंदे भारत। वंदे भारत टाटा। ये लिलुआ रेलवे स्टेशन।